एयरपोर्ट पर एक हवाई जहाज कई दिनों से खड़ा हुआ था। एक बड़ा तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकल आते हैं। तोता बहुत खुश था। एक दिन तोता दाना लेने चला जाता है, तभी अचानक हवाई जहाज उड़ान भर लेता है और दूर निकल जाता है। जब तोता वापस आता है तो देखता है कि जहाज वहां नहीं है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढता है, लेकिन जहाज तो जा चुका था। तोता बहुत उदास होकर एक पेड़ पर बैठ जाता है। तभी वही हवाई जहाज वापस उसी एयरपोर्ट पर लौट आता है। तोता फिर से खुश हो जाता है। इसके बाद तोते ने अपना घोंसला उस पेड़ पर बना लिया